दुनिया में इमारतें और स्थान कई प्रकार के अद्भुत और अप्रसिद्ध अजूबों को छिपाए हुए हैं, जो अक्सर हमारी कल्पना से परे हैं। इनमें से एक है बायनल का विशाल वृक्ष, जो न्यूजीलैंड में स्थित है। 2000 से अधिक वर्षों से खड़ा यह वृक्ष किसी महल से कम नहीं। अब बात करें प्राचीन इस्बात का बिगस कठेरा, जिसे जॉर्जिया का पत्थरों का जंगल भी कहा जाता है। यहाँ प्रकृति ने चट्टानों को ऐसे तराशा है मानो कोई अजन्मा वास्तुकार हो। फेरागाइनस्टा का क्रिस्टल गुफा भी इस सूची में है। मेक्सिको की ये गुफा पारदर्शी क्रिस्टलों से भरी हुई है। ये अजूबे सिर्फ दृष्टि के लिए ही अद्वितीय नहीं हैं, बल्कि इनकी कहानी हमारे इतिहास का अटूट हिस्सा है। ये सब हमें बताते हैं कि हकीकत ने कैसे कल्पना को मात दी है।